चौथाई चम्मच सौंठ, चौथाई चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच मुलेठी चूरन, 15 तुलसी पत्ते, 4 काली मिर्च, थोड़ा सा गुड़। इसको 1-2 चम्मच पानी में इमाम दस्ता में खूब घोटिए। इतना घोटना है कि ये च्यवनप्राश की तरह बन जाएगा। फिर इसको आप चटाइए। दिन में एक बार का ये है, एक बार इसको चटा दीजिए। फिर ऐसा ही बना के शाम को एक बार दे दीजिए। दिन में 2-3 बार दे सकते हैं, और 2-3 बार देने से ही 50 से 75% खांसी आराम में मिल जाएगी। ठीक है। ये सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, दोनों खांसी में, किसी भी प्रकार की खांसी में अच्छा परिणाम मिलते हैं इससे। और साथ में तुलसी का पानी बना कर दीजिए पीने के लिए, और गुनगुना पानी ही पिएंगे, साफ सफाई का ध्यान रखेंगे। और अजवाइन और लहसुन सरसों तेल पका के, और इसमें लौंग भी डाल सकते हैं, और डाल के पका लीजिए अच्छे से तेल को, और इससे पसलियों का, पीठ का, छाती का, पूरे शरीर का मालिश कीजिए। बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। और जैसे ही आराम मिलता है तो आप मुझे पुनः फीडबैक दें। जी, वंदे मातरम। वंदे मातरम अरुण भाई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ में एक भाई थे जिनको खांसी इतना अधिक आ रही थी कि खांसने के कारण सीना, गला और पसलियां दर्द करने लगा था। एलोपैथिक सिरप भी काम नहीं कर रहा था। इसके विषय में हमने आपसे बात की तो आपने बताया चौथाई चम्मच सौंठ, चौथाई चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच मुलेठी, 15 तुलसी पत्ते, 4 काली मिर्च और थोड़ा गुड़ लेकर 2 चम्मच पानी में इतना घोलना है, इतना घोटना है कि वह च्यवनप्राश के जैसा बन जाए। फिर इसको चटा देना है। और जो सीना दर्द कर रहा था उसके लिए अजवाइन, लहसुन और लौंग को सरसों के तेल में गर्म करके मालिश करना था, तथा गुनगुना पानी पीना था। तुलसी का पत्ता डाल के गर्म करके पीना था। ऐसा करने से पूरे दिन में पहले दिन तो पूरे दिन में 2 बार दिए थे, दोपहर को और शाम को। फिर दूसरे दिन 4 बार दिए। ऐसा करने से दूसरे दिन ही 70% तक आराम हो गया। और आज तीसरा दिन है। आज तो पूरी तरह से आराम है, दर्द भी नहीं है, खांसी भी कम हो गया। और 2 ही खुराक लिए हैं, सुबह और शाम। बहुत ही अच्छी औषधि है। इस औषधि का चाहते कि हर किसी को सेवन करना चाहिए। धन्यवाद।